नमस्कार दोस्तों, आज मेरी वीडियो को बिल्कुल सीरियस लेना है क्योंकि आज मैं जो एक बीमारी का नुस्खा लाया हूँ वो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपके घर में आपकी पत्नी को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है या बीपी हाई होता है तो उनकी सिर्फ आपको तारीफ करनी है। तारीफ कैसे करनी है मैं आज आपको बताऊंगा। चाहे आपकी बीवी की आंखें कितनी छोटी छोटी हों, लेकिन उनकी आंखें झील बतानी है। और फिर भी काम ना चले तो नैनीताल वाली झील बता देना। और दूसरा दोस्तों, अगर होठ चाहे कितने काले हों, कितने मोटे हों, लेकिन आपको गुलाब की पंखड़ी से नीचे नहीं बताना है। चाहे आपकी बीवी के पूरे शरीर पे चेपा हो रहा हो, दाद हो रहे हो, खाज खुजली हो रही हो, लेकिन संगे मरमर का पत्थर बता के इस बात को वहीं पे खत्म कर देना है। दोस्तों, आपकी बीवी के बाल चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों, चाहे लीक हो रही हो, जूं हो रही हो या चिटचिटा हो रहा हो, लेकिन रेशमी जुल्फे बता के मोहम्मद रफी का गाना सुना देना है। देख कर जी रहे हैं सभी।